कभी भी कोई किसी की बुराई करे या फिर उसे लेकर तुम्हें कोई चेतावनी दे तो उन बातों को अपने मन में ध्यान रखना। लेकिन उसका ये मतलब कभी नहीं है कि तुम पहले से ही बुरा बर्ताव करना शुरू कर दो। एक ही इंसान कभी किसी का दोस्त होता है या कभी किसी का दुश्मन, इसलिए तुम अपने रिश्तों को अपनी परिस्थितियों और अपने वार्तालाप से देखो। किसी और के साथ किसी और का बंधन कैसा था उस पर तुम अपनी राय आधारित करके बुरा बर्ताव कभी किसी के साथ मत करना। तुम्हें भी तो मैंने वो शक्ति दी है ना कि तुम समझ सको कौन सच्चा है और कौन झूठा, तो तुम स्वयं उसका उपयोग करो। तुम मुझसे बहुत कुछ कहते हो, अपनी इच्छाएं मेरे समक्ष रखते हो, ये तो बहुत अच्छी बात है और ऐसा हमेशा होना चाहिए। लेकिन आज मैं भी तुम्हारे समक्ष अपनी कुछ बातें रख रहा हूँ, इसे याद रखना और हो सके तो इसका पालन करना। सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि तुम्हारे पास जो है उसे देखना शुरू करो। हर वक्त अपनी कमियों की ओर ध्यान मत दो। और जो दूसरी बात तुम्हें समझाना चाहता हूँ कि यूं ही व्यर्थ में हर जगह अपने धन का व्यय मत करो। फिजूल खर्ची से बचना बहुत ज़रूरी है, इसे समझ जाओ। अगर इसे समझ जाओगे तो आगे बढ़ते जाओगे। जानते हो, जो ही तुमने मेरा नाम लेना शुरू किया, मेरा नाम जपना शुरू किया, मुझ पर आश्रित होना शुरू हुए, विश्वास रखना शुरू हुए, तो फिर तुम्हारा सारा भार मुझ पर है। और वास्तविकता में वो भार नहीं, प्यार है जो मुझ पर है। मुझे तुम्हारे लिए कुछ भी करने में बहुत खुशी होती है। तुम्हारा घर, तुम्हारी ज़िंदगी, तुम्हारे वाहन, तुम्हारे पैसे, तुम्हारे रिश्ते, तुम्हारी नौकरी, तुम्हारा सब कुछ, मैं सब देख रहा हूँ। जिंदगी के मोड़ में अलग अलग जगह पर अलग अलग चीज़ों की ज़रूरत होगी और मैं वो सब लाकर दूंगा तुम्हें। यदि मुझ पर विश्वास रखा है तो ये काली अंधेरी रात से घबराओ मत। इसी काली अंधेरी रात में चंद्रमा भी है और वही चंद्रमा शांति का प्रतीक है। ये समझो कि तुम्हारे साईं हैं तो सब सही हो जाएगा। तुम बस शांत रहो। सबसे पहले अपने मन को शांत करो और खासकर मेरे कुछ बच्चे जो अब घबरा गए हैं, डर गए हैं और जिनका मन इधर उधर भटक रहा है, चंचल मन हो गया है, तो तुम मेरे नाम का जाप करो। थोड़ी देर ध्यान लगाओ। अपने मन को शांत रखना बहुत ज़रूरी है। समझो इस बात को, सर्वप्रथम तुम्हारा स्वास्थ्य है और फिक्र मत करो, तुम्हारी इज्जत, उसकी रक्षा मैं बखूबी कर रहा हूँ। खुश रहो।